राम दोस्तों, अगर आप भी पानी की टंकी खरीदने जा रहे हैं तो यह सत्य घटना आखिरी तक जरूर सुनिए, वरना आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। बात कुछ पुरानी है। मैं एक दुकानदार भाई की दुकान पर बैठा हुआ था। तभी एक ग्राहक आया और बोला, भाई साहब मुझे 3 लेयर पानी की टंकी चाहिए। दुकानदार भाई ने रेट बतलाया, टंकी दिखलाई और ग्राहक उसे खरीद कर चला गया। ग्राहक के जाते ही मैंने दुकानदार से पूछा, सर ग्राहक ने तो 3 लेयर की टंकी मांगी थी आपसे, लेकिन आपने तो 2 लेयर की टंकी दे दी उसे। दुकानदार हंसते हुए बोला, अरे सर तीसरी लेयर तो उसमें पानी की आ जाएगी। दोस्तों यह सुनकर मुझे बड़ी हैरानी हुई। इसलिए पानी की टंकी खरीदते समय हमेशा उसकी वास्तविक लेयर, मटेरियल और क्वालिटी की सही जानकारी अवश्य लें। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा धोखा हुआ है? तो नीचे कमेंट करके जरूर बतलाएं।